इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। एम्ब्रोडल एस सिर्प्स और एमएल एक रेस्पिरेटरी कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से अस्थमा और क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज यानी कि COPD जैसे श्वसन संबंधी विकारों से जुड़ी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। अस्थमा एक सांस लेने की समस्या है जिसमें वायुमार्ग संकीर्ण सूज जाता है और अतिरिक्त बलगम पैदा करता है जिससे सांस लेने में कठिनाई होती है। COPD फेफड़ों की बीमारियों का एक समूह है जिसमें वातस्फीति यानी कि सांस की तकलीफ और पुरानी ब्रोंकाइटिस यानी कि आपके ब्रोंकियल ट्यूबों के अस्तर की सूजन होती है। खांसी गले में एक प्रतिवर्त क्रिया के रूप में होती है जब उसमें बलगम या कोई अन्य विदेशी अड़चन होती है। एम्ब्रोडल एस सिर्फ 100 मिलीलीटर में 2 दवाएं होती हैं, अर्थात साल्बुटामॉल यानी कि संकुचित वायुमार्ग को चौड़ा करता है और एम्ब्रोक्सोल यानी कि चिपचिपी खांसी को पतला करता है। साल्बुटामॉल ब्रोंकोडायलेटर्स के नाम से जानी जाने वाली दवाओं के वर्ग से संबंधित है जो फेफड़ों के वायुमार्ग यानी कि ब्रांकाई को चौड़ा और आराम देकर काम करता है। दूसरी ओर एम्ब्रोक्सोल एक एक्सपेक्टोरेंट यानी कि थूक खांसी के स्राव को बढ़ावा देता है और म्यूकोलाइटिक एजेंट यानी कि थूक को कम चिपचिपा बनाता है। अस्थमा और COPD रोगियों में सांस लेने में आसान बनाने के लिए है। एम्ब्रोडल एस सिर्प 100 मिलीलीटर मौखिक सिर्प मौखिक गोलियों और इनहेलर में उपलब्ध है। मौखिक गोली के रूप में एम्ब्रोडल एस सिर्प 100 मिलीलीटर को एक गिलास पानी के साथ पूरा निगलना होता है। इसे चबाएं, काटें या तोड़ें नहीं। एम्ब्रोडल एस सिर्प 100 ml का लिक्विड फॉर्म भोजन के साथ या बिना डॉक्टर की सलाह के खुराक और अवधि में लेना चाहिए। एम्ब्रोडल एस सिर्प 100 ml का इनहेलर फॉर्म आपके सामने के दांतों के बीच रखना होता है और आपके होठों से बंद करना होता है। फिर इसमें सांस भरनी है या 2-3 सेकंड तक मुंह से गहरी सांस लेना है। उसके बाद इसे हटा दिया जाता है और फिर सामान्य रूप से सांस छोड़ते हैं। आपकी चिकित्सा स्थिति के आधार पर आप कितनी बार एम्ब्रोडल एस सिर्प 100 ml लेते हैं, इस पर आपका डॉक्टर सलाह देगा। आम साइड इफ़ेक्ट्स में जी मिचलाना, उल्टी, बेचैनी, कँपकँपी, सिरदर्द, मांसपेशियों में ऐंठन, चक्कर आना, नींद आना और हृदय गति में वृद्धि शामिल है। एम्ब्रोडल एस सिर्प 100 ml के इन दुष्प्रभावों में से अधिकांश को चिकित्सकीय ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है और धीरे धीरे समय के साथ हल हो जाते हैं। हालांकि यदि दुष्प्रभाव लगातार बने रहते हैं तो अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। कोशिश करें कि इस दवा को खुद लेना बंद न करें। अगर आपको एम्ब्रोडल एस सिर्प 100 मिली लेने से पहले दिल, लीवर, किडनी की बीमारी, पेट में अल्सर, दौरे पड़ना, उच्च रक्तचाप और मधुमेह है तो अपने चिकित्सकीय इतिहास के बारे में बताएं। अपने चिकित्सक से जांच करें कि क्या आप गर्भवती हैं, वर्तमान में स्तनपान कर रही हैं या कोई अन्य निर्धारित या गैर निर्धारित दवाएं ले रही हैं।